हीरो सुपर स्प्लेंडर बाइक है BS6 मॉडल। और चाबी को बंद करता हूँ फिर भी बाइक स्टार्ट रहता है, देख सकते हो। और ये देखो अभी स्टार्ट लगाओ भाई, ये देखो अभी बैटरी डाउन हो रहा है और डायरेक्ट हो रहा है। तो आपको करना क्या है, ये देखो अभी भी चालू है इधर से, ये देखो। और इधर से ये जो रिले है, रिले को ऐसे मारना है और दोबारा चालू करिए। अभी बिल्कुल सही हो गया है। मतलब ये जो रिले है, ये रिले डैमेज हो चुका है। आपका गाड़ी जो भी कुछ इस प्रकार से चाबी बंद कर लेगा फिर भी बाइक चालू रहेगा, तो आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रिले में एक चोट लगाना है और रिले सही हो जाएगा। जब भी चलते चलते कुछ इस प्रकार से होगा तो आप रिले को चोट मार के सही कर सकते हो और आपको बाद में ये रिले चेंज करना होगा। इसी तरह वीडियो देखने के लिए एक लाइक करो।